प्यारे दोस्तों, इस दुनिया में हर किस्म का इंसान होता है। यहाँ पर अल्लाह सबको आजमाता है। किसी को गरीबी देकर आजमाता है तो किसी को बहुत सारी दौलत देकर भी आजमाता है। इंसान अमीर हो या गरीब हो, उसे हमेशा अल्लाह को राजी रखना चाहिए। इंसान का वक्त कब बदल जाए पता नहीं होता। आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसा ही एक लड़की का सच्चा वाकया बताने वाले हैं, जिसकी किस्मत के सितारे रातों रात बदल गए। ये लड़की 1 करोड़पति लड़के को इतनी ज्यादा पसंद आ गई, उसने इस लड़की के साथ फौरन शादी कर ली और वो झोपड़ी में रहने वाली लड़की रातों रात अमीर बन गई। उसके बाद इस लड़की के साथ क्या हुआ, घर वालों ने उसके साथ कैसा सलूक किया, आगे हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो रेड बटन पर क्लिक करके हमारे सब्सक्राइबर जरूर बन जाएं, ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियो से आप मुस्तफीज होते रहें। प्यारे दोस्तों, कहते हैं कि जोड़े आसमानों पर बनते हैं, किसके किसके साथ शादी होगी ये पहले ही तय हो चुका होता है। इस बात को सच साबित कर दिया शाइस्ता और आसिफ की शादी ने। झोपड़ी में रहने वाली एक गरीब घर की लड़की शाइस्ता और करोड़पति आसिफ की शादी के बारे में जानकर आप लोग सोचने पर मजबूर हो जाओगे कि जब किस्मत बदलती है तो आदमी रातों रात अमीर बन जाता है। प्यारे दोस्तों, मध्य प्रदेश के जाबरा गांव में अब्दुल जब्बार और उसका परिवार बहुत ही ज्यादा गरीबी की हालत में अपनी जिंदगी गुजार रहा था। और गरीबी भी इतनी ज्यादा थी कि अगर सुबह को खाना मिल जाता तो शाम का कुछ पता नहीं होता, अगर शाम को मिल जाता तो सुबह का भरोसा नहीं होता था। यानी ये परिवार इतनी ज्यादा गुर्बत की जिंदगी जी रहा था कि इस परिवार के सर पर पक्की छत भी मौजूद नहीं थी। ये लोग झोपड़ी बनाकर अपनी जिंदगी गुजर बसर कर रहे थे। अब्दुल जब्बार की एक लड़की थी जिसका नाम शाइस्ता था। वो लड़की बहुत ही ज्यादा नेक और इबादत गुजार थी। वो इस गरीबी की हालत में भी एक वक्त की नमाज नहीं छोड़ती थी, पूरे महीने के रोजे रखती। यानी वो इतनी गरीबी की हालत में भी अल्लाह की इबादत करना नहीं भूलती थी। प्यारे दोस्तों, इसी गांव के करीब एक गांव था जिसका नाम सुकैत था। उसमें एक आसिफ नाम का बिजनेसमैन लड़का रहता था। उसका पूरा परिवार बहुत ही ज्यादा पैसे वाला था। आसिफ के घर वाले आसिफ का रिश्ता देख रहे थे। उनका एक अच्छी और नेक लड़की की तलाश हो रही थी। वो ऐसी लड़की देख रहे थे जो उनके घर की बहू बन सके। और प्यारे दोस्तों, आसिफ की नानी का घर उसी गांव में था जहां पर शाइस्ता रहती थी। एक बार आसिफ अपनी अम्मी के साथ अपनी नानी के घर आया हुआ था और आसिफ की नानी के सामने वाले घर में शाइस्ता का परिवार एक झोपड़ी में रहता था। एक दिन आसिफ की अम्मी सुबह फजर की नमाज पढ़ने के लिए उठी। उसने अपनी छत से देखा कि सामने वाली झोपड़ी में एक लड़की फजर की नमाज अदा कर रही है। आसिफ की अम्मी इसको गौर से देखने लगी। ये लड़की कितनी नेक है जो इस गरीबी की हालत में भी अल्लाह की इबादत करना नहीं छोड़ रही है। उसके बाद आसिफ की अम्मी हर रोज उस लड़की को देखने लगी। वो लड़की उनको इतनी ज्यादा पसंद आ गई कि उन्होंने इस बारे में अपने बेटे आसिफ से बात की। उसके बाद आसिफ ने भी उस लड़की को देखा। वो लड़की इतने अच्छे अखलाक वाली थी, नेक थी, परहेजगार थी, अल्लाह की इबादत करने वाली थी। 2-4 दिन देखने के बाद ही शाइस्ता आसिफ को पसंद आ गई। उसके बाद आसिफ की मां ने घर वालों को इसके बारे में बता दिया कि मैंने आसिफ के लिए एक लड़की पसंद कर ली है। वैसे तो वो लोग बहुत ज्यादा गरीब हैं, वो गरीब घर की बेटी है, मगर उसके अखलाक बहुत अच्छे हैं। जब आसिफ के घर वालों ने उस लड़की को देखा, उनको भी शाइस्ता पसंद आ गई। उसके बाद आसिफ के घर वाले शाइस्ता के माँ बाप के घर पहुंच गए। आसिफ और शाइस्ता के रिश्ते की बात करने लगे। सुनकर शाइस्ता के घर वाले पहले तो बहुत ही ज्यादा डर गए और सोचने लगे कि कहां ये करोड़पति आदमी और कहां हम झोपड़ी में रहने वाले लोग, कहीं ये हमारी बेटी के साथ कोई धोखा तो नहीं करने जा रहे। इसलिए ये सोचकर उन्होंने इस रिश्ते से मना कर दिया। उसके बाद आसिफ के घर वालों ने उन्हें सब कुछ बता दिया कि उनके पास दौलत की कोई कमी नहीं, अल्लाह का दिया हुआ उनके पास सब कुछ है। उन्होंने अपने आसिफ के लिए एक ऐसी बहू देखनी है जो नेक हो, अल्लाह की इबादत करने वाली हो
और ये हमने आपकी बेटी के अंदर देखा है। आपकी बेटी बहुत ज्यादा नेक है, नमाज पढ़ने वाली है और अल्लाह की इबादत करने वाली है, इसलिए हमने आपकी बेटी को हमारे बेटे के लिए पसंद कर लिया है। प्यारे दोस्तों, शाइस्ता की मां ने बताया कि जब आसिफ की अम्मी हमारे घर पहली बार रिश्ते के बारे में बात करने आई तो हम लोग बहुत ज्यादा डर गए, क्योंकि हमें पता था कि आसिफ और उनके बाप आरिफ खान बहुत बड़े कारोबारी हैं। उनके ठाठ ठाठ देखकर हमने रिश्तों के लिए मना कर दिया था। हमने सोचा कि आप इतने अमीर हो और हमारी तो झोंपड़ियां बनी हुई हैं, मैं सिलाई का काम करके अपने घर का गुजारा बसर करती हूँ, ऐसे में हमारा रिश्ता कैसे होगा। ये सुनकर आसिफ की मां ने कहा, हमें शाइस्ता पसंद है और हमें कुछ भी नहीं चाहिए, हम आपकी बेटी को अपनी बेटी बनाकर रखेंगे, उसको किसी भी चीज की कमी भी नहीं आने देंगे। इस तरह से जब आसिफ के घर वाले बहुत ही ज्यादा इसरार करने लगे तो फिर मुझे भी लगा कि ये लोग बहुत ज्यादा नेक हैं, इन्हें धन दौलत रुपये पैसे से कोई भी मतलब नहीं है, इनको एक अच्छी बहू चाहिए, इनको अपने बेटे के लिए एक दुल्हन चाहिए। उसके बाद हम भी इस रिश्ते के लिए राजी हो गए और उसके बाद जाबरा के पठान टोली में रहने वाले अब्दुल जब्बार की बेटी शाइस्ता की सगाई आरिफ खान के बेटे आसिफ खान के साथ हो जाती है, यानी आसिफ और शाइस्ता दोनों का रिश्ता तय हो जाता है। कुछ वक्त बाद आसिफ और शाइस्ता की शादी हो जाती है, जिसमें करोड़पति आसिफ हेलीकॉप्टर लेकर अपने ससुराल पहुंचा और शाइस्ता को अपनी दुल्हन बनाकर हेलीकॉप्टर से रवाना हो गया। शाइस्ता ने बताया कि मैंने तो सपने में भी कभी नहीं सोचा था कि इतने बड़े घर में मेरी शादी हो जाएगी, इतने अमीर आदमी से मेरा निकाह हो जाएगा। बस मुझे मेरे रब पर पूरा भरोसा था और मेरा ये मानना था कि अल्लाह मेरे हक में जो भी करेगा वो बेहतर करेगा और बेहतरीन करेगा, और आज अल्लाह ने मुझे सारी खुशियां दे दी है। खुदा ने मुझे बिन मांगे ही सब कुछ दे दिया है, सारे जहां की खुशियां अता कर दी है। प्यारे दोस्तों, सुकेत में रहने वाले आसिफ खान का निकाह कुछ दिनों पहले ही शाइस्ता के साथ हुआ। इस गांव में यह पहला मौका था कि जब दुल्हा अपनी दुल्हन को लेने हेलीकॉप्टर लेकर पहुंचा था। ये देखने के लिए आसपास के लोग दूर दूर से वहां पहुंचने वालों को तो यकीन ही नहीं हुआ कि झोंपड़ी में रहने वाली लड़की को कोई दुल्हा हेलीकॉप्टर से दुल्हन बनाकर ले जा सकता है। मगर आसिफ उसके घर वाले बहुत नेक थे, भले ही वो दौलतमंद थे, उसके पास बहुत सारा पैसा था, लेकिन वो भी अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फर्मा बरदारी करने वाले थे, और उनको अपने नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान भी याद था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, औरतों से उनकी खूबसूरती की वजह से शादी न करो, हो सकता है कि उनका हुस्न तुम्हें बर्बाद कर दे, और ना ही तुम उसकी दौलत की वजह से शादी करो, हो सकता है उसकी दौलत तुम्हें गुनाहों में धकेल दे, बल्कि तुम किसी दीनदार इबादत गुजार लड़की से शादी करो और कामयाब हो जाओ। मगर मेरे प्यारे दोस्तों, आजकल तो ये चीज कम देखी जाती है, आजकल तो मालो दौलत देखा जाता है या फिर लड़की की खूबसूरती देखी जाती है। इसी वजह से आपने देखा होगा कि शादी के कुछ दिनों बाद ही मियाँ बीवी में लड़ाई झगड़े शुरू हो जाते हैं और फिर बात तलाक तक आ पहुंचती है। ये सिर्फ इसलिए होता है कि हम लड़की में दीनदारी नहीं देखते, हम उसकी खूबसूरती या अमीरी देखकर शादी करते हैं, जिसका खमियाजा हमें बाद में भुगतना पड़ता है। इसलिए हमें हमारे प्यारे नबी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान पर अमल करते हुए नेक और दीनदार लड़की के साथ निकाह करना चाहिए। यही हमारे और आपके लिए बेहतर रहेगा। प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आने की सूरत में वीडियो को दिल से लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को सवाब की नीयत से शेयर करें, और मजीद ऐसी ही वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और अगर आपने भी इसी तरह का कोई वाकया सुना है या आपके आसपास ऐसा कोई वाकया हुआ है तो कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा। मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।